Hi guys, this is Shashank Jain, co-founder of Woodofa Interiors. Welcome to our channel Woodofa. Today we are with a couple, Digvijay and Ritu. Hi. Hi. So we have done their house in Noida. It's called as Eldeco Amantran. Eldeco Amantran is the right word to pronounce it. Hi Digvijay. Hi Ritu. How are you feeling today? Yeah, it's good. It's good. It's good? Yeah. How are you doing? Very good. I'm pretty excited. जब भी हम जब घर करते हैं ना देखिए बड़ी excitement होती है. यही time के लिए wait कर रहे होते हैं. अच्छा when we gonna do this? This is a very nice period. नहीं अच्छा लगता है. I've seen so many other videos of yours. So एक अच्छा exciting part है. Exciting part है. You feel good about it. ना जो बनाया जो बनाने की सोच रहे थे इतने महीने मेहनत करी now it has come to life. तो उसको आप लोगों के इस तरीके से विजुलाइज करना और इसको देखना अच्छा लगता है. इट फील्स नाइस टू लुक एट द कंप्लीट हाउस. करेक्ट. आई मीन एंड इट फील्स सो गुड. ओके वी आर लिविंग इन अ डेकोरेटेड स्पेस. राइट. सो हाउ डिड यू गेट टू वुडोफा? कैसे पता लगा? आई विल बी ऑनेस्ट, एक रैंडम सर्च कर रहे थे बिकॉज वी वर नॉट इन इंडिया एट दैट टाइम. तो हम ढूंढ रहे थे किससे काम कराना है और वी वॉन्टेड टू गिव टर्न की सोल्यूशन. मतलब हमको उसमें एफर्ट्स नहीं डालने थे, हमको अपना टाइम स्पेंड नहीं करना था. So we came across some videos from your company. Okay. तो देखा, we liked the work, but initially सोचा कि नहीं ठीक है बाद में देखेंगे. Then we did lot of research in terms of commercial and the work. Ultimately we landed with Woodofa. तो अच्छा था. Very nice. We were positive about it. And तो I still remember when we came to office, तो दोनों बच्चे साथ में थे जब पहली बार आए थे. And we were talking, हम बात कर रहे थे कि कुछ कुछ estimate के बारे में. Digvijay was more conscious about the estimate and you were more conscious about the design. अच्छा होगा कैसे? होगा कैसे? So what was your experience in that design period? बहुत बहुत अच्छा रहा. जो सोचा था वो है. Wonderful. So I still remember जब आप ये बात है काफी time पहले की. And then it got hold because हमने design तो कर लिया था पहले. But then the project got hold because you have to move somewhere. दो एक महीना. Honestly, I mean, there were some reasons behind it. But Woodofa ने बहुत cooperate किया मेरे को. I appreciate that. अच्छा था. We finalized the project. Estimate was done. Even मैंने token amount भी दिया था. But we never started with it actually. So it was I really appreciate you guys for waiting it for like two months. I still remember. I mean the day we finalized the design and then we started the project. It was about 2 months. Right, exactly. We started in January, I guess. Yeah, January 1st. First January. That was, and we completed our designs in November. So we did our designs. And then I still remember Sameer, me, Ritu and Digvijay, we closed everything. And then Digvijay suddenly called me one day and said, इसको अभी नहीं करेंगे, शुरू इसको और दो महीने बाद करेंगे. हाँ करेंगे, लेकिन दो महीने बाद. I was always like this. नहीं Digvijay करते हैं, शुरू करते हैं, कोई भी problem we'll solve it, we'll do it. I still remember, I was keep on pushing, अच्छा करते हैं, किसी भी तरीके से करते हैं, let's start it, let's not wait it. I mean, that's what I remember. But it was worth waiting. ठीक है, अच्छा है. बहुत अच्छा है. Thank you. बहुत अच्छा है. So and what was your experience in the design phase? Like design में क्योंकि काफी सारा हम two and fro करते हैं, काफी सारी चीजों के बारे में बात करते हैं. Actually in terms of design मैं बोलूँगा रितु ज़्यादा involved थी, तो I was not here. But मुझे एक overall and I mean it actually overall एक सबसे अच्छी चीज़ लगी कि शशांक एंड अर्पित आप लोग बहुत approachable हैं. You are easily accessible. मतलब कई बार क्या होता है कि जो कंपनी हेड कर रहे होते हैं, इट्स नॉट अबाउट द स्केल ऑफ द कंपनी, जो हेड करते हैं वो अप्रोचेबल नहीं होते हैं. तो कुछ यू टेंड टू स्लिप थिंग्स इन बिटवीन. वो उतना डिटेलिंग नहीं आता है या उतना इन्वॉल्वमेंट नहीं आता है. इनफैक्ट मैंने एक कंपनी इसलिए भी छोड़ी थी, उसका ओनर ने अच्छे से बात नहीं करी थी. ही वॉज नॉट एट ऑल लुकिंग इंटरेस्टेड इन द प्रोजेक्ट. तो मेरे लिए बेस्ट पार्ट ये था क्योंकि मैं यहाँ नहीं था, मेरे लिए एग्जीक्यूशन इंपॉर्टेंट था. तो Woodofa की तरफ से एज बींग हेड ऑफ Woodofa आप लोग बहुत अप्रोचेबल एक्सेसिबल थे. आई लाइक दैट एक्चुअली. एंड यू आर फ्लेक्सिबल इन द चेंजेस और द थिंग्स. आई रिमेंबर हमने कुछ कुछ फर्नीचर पुराने वाले घर से लेके आए. बहुत ज्यादा तो नहीं बोलूंगा. दैट्स सो यू बीइंग काइंड. वी हैव यूज्ड क्वाइट अ फ्यू थिंग्स. ये सेंटर टेबल हमने यूज किया है, तो इसका पूरा टॉप रिफर्बिश्ड एंड इट्स लुकिंग नाइस. देन वी हैव बेड बोर्ड्स एंड डाइनिंग टेबल. सो देयर आर फ्यू थिंग्स व्हिच आर used and they're looking nice. They're looking nice. The idea is तो मतलब वही कि मुझे याद है कृष्णा ने आपके घर से पुराने काफी सारी चीजें. I still remember आखिरी के दिनों में कुछ जब शिफ्ट होने वाले थे तो बेड भी नहीं था. बेड भी नहीं था. नीचे हम नीचे सो रहे थे. गद्दे में सो रहे थे.
that last 15 days period was very difficult period to sleep. I would say, so share your overall experience with Ludo. Probably the design, execution, projects, our like people were we friendly. हम लोग ऐसा तो नहीं था कि बहुत रिजिड थे अपनी चीज़ों को लेके. वर वी कोऑर्डिनेटिंग विद यू गाइस, हाउ वाज दैट हैपनिंग? सब बहुत अच्छा था, बहुत ही अच्छा था. सच बोलना है, नहीं सच सच बोल, मतलब ऐसा हुआ है कि बहुत इजीली हो गया है. मुझे टेंशन थी कि वो नहीं होंगे मनु साथ में तो टेंशन हो जाएगी, पता नहीं क्या होगा कैसे होगा, लेकिन हो गया, बहुत अच्छे से हुआ. व्हाट इज योर फेवरेट ऑब्जेक्ट इन द हाउस? आप बताओ. ऑब्जेक्ट नहीं, आई वुड से एरिया बेसिकली, बिकॉज ये डाइनिंग एरिया ऐसा था कि मुझे लगता था कि इसका नेगलेक्ट ना हो जाए कहीं, बट अभी मैं देखता हूँ तो मेरा पर्सनल फेवरेट वही एरिया है. अगर आप उसको देखेंगे, यू लुक अराउंड द एरिया, उसका सीलिंग और उसमें जो काम हुआ है, देयर इज अ वॉल आर्ट देयर, तो एक अच्छा लगता है, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रहता है. मतलब शिव जी के वॉलपेपर के बाद मेरे को कुछ अच्छा लगता है तो डाइनिंग एरिया लगता है. तो मेरा पर्सनल यही है, बाकी आपके लिए व्हाट इज योर फेवरेट? मेरा किचन है. किचन तो है, पर आपकी किचन तो वैसे ही बहुत सुंदर है. मतलब आई फील द कलर यू हैव सिलेक्टेड विद अस, इट्स परफेक्ट, एंड ये बहुत ही मॉडर्न कलर है. एंड गाइस, सो दिस इज अ टील ब्लू कलर जस्ट फॉर योर इन्फो, एंड उसके साथ जो ब्लैक टॉप यूज किया वो और द मोर उसको अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो अच्छा लग रहा है. उसके बाद बच्चों के लिए फेवरेट क्या है, उनको क्या पसंद है? बच्चे अपने रूम में बहुत खुश हैं, बच्चों को रूम से ज़्यादा कुछ नहीं. तो खुश है. टू डॉटर्स यू सीन, तो उनका रूम में बंक बेड है और एक फोल्डेबल टेबल है, स्टडी है, विच इज वो पूरा यूज कर रही है, उसका यूज कर रहे हैं, पूरा यूज करती है. मुझे उनका वार्डरोब का कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगा, इट्स वेरी नाइस. मतलब उनको भी पसंद है, इवन बीइंग एन लाइक एडल्ट मेरे को भी बहुत अच्छा लगता है, इट्स वेरी नाइस. कलर कॉम्बिनेशन जो है उसका, कलर बेसिकली शैंपेन कलर है, वो शैंपेन कलर बोलते हैं उसको. तो शैंपेन के साथ वो ब्लू के साथ जो यूज किया है, इट्स लुक वेरी वेरी सोबर. एंड फिर एक मल्टी कलर्ड वॉलपेपर के साथ इट इज राइट राइट पॉपिंग यू अप, मतलब वो ज्यादा और अच्छा लग रहा है. मैं कंफ्यूज हूँ, मुझे समझ नहीं आता कौन सा ज़्यादा अच्छा है. मैं यहाँ बैठी हूँ, मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है, उधर जाती हूँ मुझे वो अच्छा लगता है, तो मैं कंफ्यूज. तो मतलब ये तो अच्छी बात है कि हमें घर का हर कोना अच्छा लग रहा है, हर कोना अच्छा लग रहा है. हमने इतना मेहनत करी, पैसा भी लगाया, डिजाइन भी बनाया. हाँ, क्यों मतलब किया? मेरे लिए वसूल है. ये जो है ना, रूम में जाऊँ तो मजा आए, मतलब हर रूम में जाके मुझे मुझे अच्छा फील हो, वही पर्पस है उसका. ग्रेट. Then something unexpected which you got, जो आप expect नहीं कर रहे थे और वो मतलब आप सोच नहीं रहे थे कि उतना अच्छा बन जाएगा, उतना अच्छा बन गया, या maybe unexpectedly कुछ हो गया types. Crockery unit यार, उसका जो कलर कॉम्बिनेशन है और जो उसका हैंडल्स हैं, वो पता नहीं हमने कुछ और सोचा था. उसमें हमने सोचा एक chest drawer जैसा कुछ आ जाएगा, because we were not willing to spend on that honestly. तो बट अच्छा लगा वो, इट वाज अ सरप्राइज एलिमेंट. तो वो ऐसी चीजें जो वहां रखी है, लग रहा है वो यहीं के लिए बनी है. वो बहुत अच्छा पीस है. और ये मतलब एक मुझे इसकी भी स्टोरी याद है, क्रॉकरी यूनिट कुछ और था, कुछ और हां, वो रिवैम्प करना था बेसिकली, रिवैम्प करना था. और आप मेरे पीछे लगे थे कि नहीं वही करना है, वही लगाएंगे, वही लगाएंगे, उसको नहीं हटाएंगे. एंड सडनली ये बना एंड बहुत अच्छा लगा, ये बहुत अच्छा. इसके साथ उसकी मेटल की जो फील है, रियली अट्रैक्टेड दैट द एंटायर एरिया, बहुत अच्छा लगा. यस, नहीं मेरे लिए अगर आप मेरे से पूछो ना, तो ये जो पीछे वाली वॉल है और ये एरिया है, सो दिस इज़ माय पर्सनल फेवरेट. मुझे लगता है कि ये जो चीज़ बन के आई, मैं भी उतनी अच्छी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, मतलब ये मेरे एक्सपेक्टेशन से भी दोगुनी ऊपर है. तो मेरे को कई बार इसको डिज़ाइन करते वक्त ना ये लग रहा था, जब मैं समीर से बात कर रहा था, कि इसमें काफ़ी सारे शेल्फ हो गए, काफ़ी सारे ओपन स्पेसेस हो गए, और इतने सारे ओपन स्पेसेस जनरली मैं देता नहीं हूँ. सो मुझे लगता है वो उतना डिफिकल्ट होता है मेंटेन करने को, या डिफिकल्ट होता है सामान को रखने को. बट ओवरऑल फील जैसे कि अभी नीचे इट केम आउट रियली वेल, और मुझे बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं था इतना सुंदर बन जाए. और ये जो कलर्स है ना, मतलब स्पेशली मेरे को ब्लू को लेके बहुत अप्रिहेंशन थे कि क्योंकि ब्लू ऐसे सोचते हैं तो एकदम से थोड़ा समझ नहीं आता, बट एक्चुअली जब फिनिश प्रोडक्ट देख रहा हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा है. अच्छा लग रहा है. और ये ब्लू भी हमने बड़ा वो करके चूज किया था. नहीं, ये चूज ही नहीं हुआ था, ये हमारे लिए भी सरप्राइज था. ये तो आप लोगों ने डिसाइड किया, बट अच्छा लगा. समीर ने डिसाइड किया था, क्योंकि समीर ने मेरे को दिखाया, बोला कि सर हम ये ग्रीन और ब्लू यूज कर रहे हैं इसके ऊपर, मुझे कुछ, मैं बोल रहा था वाइट डालेंगे ज्यादा, तो ही सेड नहीं सर ब्लू डालते हैं. मतलब ठीक है ब्लू डालेंगे, बट लेट्स पुट दैट इन द नीचेस, मतलब ये पूरा ब्लू को बनाते हैं, ये पूरा वाइट को रखते हैं, एंड देन लेट्स सी हाउ द कनेक्शन कम्स आउट. तो ये ओवरऑल फील अच्छी बन गई, बहुत अच्छी बन गई, रियली नाइस. So then, what else? Anything else you want to say to our audience? कुछ और बताना चाहते हो, बोलना चाहते हो? Anything
door is open. As I said earlier, I've got the house the way I was hoping for, and I really appreciate Shashank and Arpit. They are always available, always accessible. That's the best thing, you know, which I like about Woodofa. ठीक है, देर आर लॉट ऑफ डिज़ाइनर कंपनीज, बट एक होता है कि आपका एक्सपीरियंस कैसा है, हाउ यू डील विद पीपल. तो आई लाइक दैट, एंड इवेंचुअली घर बहुत अच्छा बना है. आई वॉज नॉट लाइकिंग इट इन द एग्जीक्यूशन स्टेज, बट अल्टीमेटली एंड प्रोडक्ट इज रियली अप्रिशिएबल. आई अप्रिशिएट दैट, एंड यू कैन ट्रस्ट दीज गाइज. करेक्ट, थैंक यू सो मच. गाइज, दिस इज अ पीस ऑफ एडवाइस आई ऑलवेज गिव इट टू एवरीबॉडी, टू नॉट रश इन. सो एग्जीक्यूशन में बहुत सारी चीज़ें ना गंदी होती हैं, कचरा बना होता है, चीज़ें उतनी दिख नहीं रही होती हैं, एंड पीपल गेट सो इम्पेशेंट, दे फील ये खराब हो रहा है. एंड ट्रस्ट मी गाइज, वी आर एज डिज़ाइनर्स, वी वॉन्ट योर हाउस टू बी गुड. तो हम अच्छा बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बना भी रहे हैं, बट यू हैव टू ट्रस्ट अस. टिल देन, टिल द टाइम योर डेकोर इज सेट इन, टिल द टाइम योर लाइट्स आर सेट इन, टिल द टाइम योर कर्टेंस आर इन, यू हैव टू वेट, देन ओनली इट विल अपीयर द वे इट शुड बी. और फिर वो मैं हमेशा बोलता हूँ ना, so we are trying to give you Instagram ready house, tabhi wo Instagram ready house ban payega. thank you guys for watching me and us on the channel. See you in another house on another sofa from Woodofa. Thank you.